तकरीर में लंबी चौड़ी वक्त का ज़िया करूँ, मेरे ख्याल में डायरेक्ट क्वेश्चन एंड आंसर पे हूँ, उसमें आप लोग ज़्यादा इंटरेस्टेड होंगे, है ना? क्या ख्याल है, बताए हाँ या ना? ओके, तो लेट्स स्टार्ट। आपने हमारी इसके लिए एक क्वेश्चन है कि मतलब बाहर किसी के साथ यूनिवर्सिटी के साथ इंटरेक्शन किया हो बेनिफिशियल पॉइंट ऑफ व्यू से, कि मतलब हमें बेनिफिट्स मिल सकें। आपको बाहर की यूनिवर्सिटीज़ के साथ? जी बिल्कुल ठीक है, मैं इन प्रिंसिपल आपके साथ एग्री करता हूँ कि जब तक एक्सचेंज प्रोग्राम्स या कोलेब्रेशन या एक दूसरे के साथ एक्सपोजर्स नहीं हो, तो शायद वो जो मेंटल जर्नी है वो भी इंसान की बहुत ज़्यादा नहीं बढ़ती है। कहते हैं ना, सफ़र वसीला है ज़फ़र। तो इस सिलसिले में जब मैं यहाँ पे तर्जुमान भी था तो हम एक एक्सपोजर विजिट्स कराते थे थ्रू आउट पाकिस्तान का। मेरे ख्याल में शायद वो अब भी कंटिन्यू है, उसको मज़ीद बेहतर करने की ज़रूरत है। उसमें मेरे ख्याल में कुछ मशावरत की ज़रूरत है, कुछ स्टूडेंट्स से इनपुट लेने की, कुछ एकेडमिया से लेने की, सिविल सोसाइटी से लेने की, ताकि उसकी आउटकम को बेहतर साबित हो, उसके मकासद जो अफादियत है उसके हवाले से उसकी मकसदियत में थोड़ी सी क्लैरिटी आनी चाहिए। मैं इसमें HEC के साथ और आपके जितने असातज़ा हैं इनके साथ भी कोऑर्डिनेट करूँगा, इसको मज़ीद स्ट्रीमलाइन करने की ज़रूरत है। बलूचिस्तान गवर्नमेंट के साथ हम बात करेंगे, एजुकेशन मिनिस्टर साहब के साथ, इस पर इंशाल्लाह हम आपके साथ करेंगे। इस तरफ आ जाओ। हाँ, अस्सलाम वालेकुम, आई एम सालिहा अनवर एंड आई एम डूइंग माय बैचलर्स इन इंग्लिश लैंग्वेज एंड लिटरेचर फ्रॉम ब्यूटम्स। सो माय क्वेश्चन इज़, वी ऑल आर वेल अवेयर ऑफ द फैक्ट दैट पाकिस्तान इज पॉलिटिकली एंड इकोनॉमिकली नॉट स्टेबल। सो वेयर डू यू सी पाकिस्तान इन नेक्स्ट 10 ईयर्स? विल इट गेट स्टेबल और नॉट? थैंक यू फॉर आस्किंग सच अ पर्टिनेंट क्वेश्चन। दो एट टाइम्स द पीपल विच आर ऑफ योर पीयर ग्रुप दे थिंक एंड दे आस्क अदरवाइज। After this appreciation, if I have to peek in the future, I see a great potential in the economic progress and even in the political stability of this country. The reason being is, you are a country of around 240 million people, 6th or 7th most populous nation in the world. Bulge of youth, which is around 60 to 65% under the age of 25. So primarily you have got energy. What is 65% under the age of 25? They are full of energy. They are full of creativity. They are the one who would be doing the startups. They are the one who would be contributing in innovation. They are the one who would be the agents of creativity. So how could one be despondent when you have got millions and millions in and around the country who would be contributing towards that end? Along with that, your natural resource, your geo-economic positioning. On the one hand, you are residing next to China, where around $30 to $36 trillion trade is happening in next 10 years, which is another region carrying around 500 million people. So half of the, or quarter of that human population is residing in this region, which in which central or nucleus position lies with you. My own view is that once we do achieve a bit of political stability, and that can happen with this democratic experience of electoral ritual, and once you have 3, 4, 5, 6 stints of the parliament, the so-called question of political stability would also settle down, and it would amplify the economic progress of the country as well. Because until and unless democracy is not a performing democracy, it would lose its essence. It would lose its meaning. So they both are intertwined. For a functional democracy, economic progress is essential. So anyone who's interested in that sort of a governance structure, they have to deliver on the economic account. There are challenges also.
and the challenges are how do we collect our taxes? And then, as I just inaugurated one of the procurement process, which I must appreciate Balochistan government has taken a lead on that, they deserve all appreciations. How do you spend those taxes? So collecting taxes and spending taxes. This is the entire story of a government. That's is the rationale. Why do, in the first place, we need a government? Because the populace is not available to take these organized works. They develop a system, they design a system, they legitimize a system, and then they start delivering on that account. So I'm pretty much hopeful, along with all the challenges which they are there. They need to be addressed in a rational manner, in a gradual manner, and I'm pretty much sure people like yourself would be contributing in achieving that target, inshallah. Yes, on this side. Assalamu alaikum, sir. My name is Humayun, BS Education, Butums. सर जैसे कि हम सबको पता है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ने जो एजुकेशन की फील्ड है जैसे मतलब तालीम में बहुत इंट्रोड्यूस भी हुआ है चेंज भी लाए लेकिन बलूचिस्तान में अक्सर इलाके दूर दराज इलाके बेसिक तालीम से अभी तक महरूम है तो इसके बारे में सर आपके क्या इनिशिएटिव है और आप इसके कैसे देखते हैं इसे देखिए मैं तो अभी सवा महीने बाद मेरा किरदार ख़त्म हो जाएगा ऐसा नहीं है कि सिर्फ मेरे किरदार के हवाले से ये चीज़ें हैं मैं ये एक सोशल थीम है इम्पॉर्टेंट के एजुकेशन कैसे स्प्रेड आउट होगी उस पर हमारी राय भी होनी चाहिए हमारी कंट्रीब्यूशंस भी होनी चाहिए और ज़रूरी नहीं कि इस मनसब के हवाले से हो जब इस मनसब से जब भी इंशाल्लाह सवा महीने में डेढ़ महीने में फारिग होंगे उसके बाद भी हमारा एक रिस्पॉन्सिबल सिटीज़न के तौर पर भी किरदार है वो हमें अदा करते रहना चाहिए दो आस्पेक्ट है हमारे पास एक तरफ जोर ये है कि आउट ऑफ स्कूल चिल्ड्रन की बात हमारे मेयर साहब ने भी की थी कि हमारे बच्चे हैं जिनको एक्सेस ही नहीं है स्कूलों में तो क्या किया जाए कि इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप किया जाए जो हमारे पास महदूद वसाइल हैं उनको उसमें झोंका जाए और जो सॉफ्ट कंपोनेंट है जिसमें तालीम देना है क्वालिटी तालीम देनी है क्वालिटी एजुकेशन का जो चैलेंज है उसको एड्रेस किया जाए दूसरी अप्रोच ये कि जो एग्जिस्टिंग इंफ्रास्ट्रक्चर है इसमें बाकी पार्टीज़ को भी मिला लिया जाए प्राइवेट सेक्टर को मिला लिया जाए फिलंथ्रोपिस्ट को मिला लिया जाए और जो इंफ्रास्ट्रक्चर पे स्पेंडिंग है वो रिलेटिवली अगर थोड़ी सी कम हो जाए और जो उसका सॉफ्ट कंपोनेंट है जिसमें तालीम को बेहतर बनाना क्वालिटी एजुकेशन टीचर ट्रेनिंग कैपेसिटी बिल्डिंग उस पर अगर ज़्यादा वसाइल हों तो ज़्यादा लोग मुस्तफीद होंगे मैं इस दूसरे अप्रोच का ज़्यादा कायल हूँ कि पाकिस्तान में देखें एक बहुत बड़ी आपकी डायस्पोरा है अराउंड 10 मिलियन पीपल अगर हर शख्स वहाँ पर लेट सपोज एक नेशनल इमरजेंसी डिक्लेयर करके हम ये कमिटमेंट दे दें कि 5 बच्चे या 10 बच्चों की एजुकेशन में जो कंट्रीब्यूशन होगी मैं अगर वहाँ पे टैक्सी चला रहा हूँ मैं अगर वहाँ मैकडॉनल्ड्स में काम कर रहा हूँ या कोई बहुत बड़े बड़े अकम्पलिश्ड लोग भी हैं मैं आम जो कंट्रीब्यूटर्स हैं वहाँ की सोसाइटीज़ में वो भी शायद 50 पाउंड या 100 पाउंड महीने का अफोर्ड कर सके जो कि अगर हमारे यहाँ कन्वर्ट हो तो वो 5 बच्चों की तालीम के लिए बहुत बड़ी अमाउंट है ये वैसे तो शायद इतनी बड़ी अमाउंट दिखाई ना दे अगर ये छोटी छोटी कंट्रीब्यूशंस हम करते जाएं और जब लोग बाकी लोग रीजन में भी बाकी दुनिया में हमारी सिंसेरिटी और कमिटमेंट देखेंगे तो वो भी आपके साथ अपनी जो रिसोर्स की मल्टीप्लिकेशन है या उसको जेल इन करना है वो कर दे आपकी क्रेडिबिलिटी बन जाएगी सबसे बड़ी चीज़ ये है कि हमारी क्रेडिबिलिटी बननी चाहिए आपको पता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब दावत दी तो सबसे पहले उन्होंने ये नहीं कहा कि तुम आओ तुम्हें मैं बताऊं खुदा एक है नहीं कहा उन्होंने उन्होंने उन लोगों से पूछा पहाड़ी के पास आप सबने हमने ये वाक्य सुना हुआ है पहाड़ी के पास लोगों को इस तरह इकट्ठा किया कहा कि अगर मैं तुम लोगों से कहूं कि उस तरफ एक लश्कर आ रहा है तो क्या मानोगे उनका हाँ ये क्या पूछ रहे थे वो या क्या सवाल कर रहे थे वो उन्होंने सबसे पहला जो साइकोलॉजिकल प्रिंसिपल है क्रेडिबिलिटी का एम आई क्रेडिबल और नॉट
जब क्रेडिबिलिटी इस्टेब्लिश हो गई फिर उनका खुदा एक है, मैं रसूल हूँ, मेरे पास पैगाम आया, बाकी सारी बातें बाद में की। तो दुनिया में सबसे बड़ी चीज़ क्रेडिबिलिटी है। हमें अपनी क्रेडिबिलिटी इस्टेब्लिश करनी होगी कि हम कमिटेड हैं इस चीज़ के साथ, और उसके लिए आप लोग तमाम यंगस्टर्स हैं, दूसरे सोसाइटी के सेक्शन के लोग हैं, इन नेगेटिव एनर्जी से अगर हम थोड़ी देर के लिए निकल आए और सिर्फ ये सोचें कि मैंने अपनी ज़िंदगी में, मैं 50 साल गुजारे हैं, किसी ने 20 गुजारे हैं, किसी ने 35 गुजारे हैं, मैंने इस सोसाइटी के लिए क्या कंट्रीब्यूट किया है। तो नुक्ताचीनी से बात जो है वो कंट्रीब्यूशन की तरफ आ जाएगी कि मुझे क्या करना है या मुझे क्या करना चाहिए। तो हमें मिलजुल के, ये बहुत संजीदा मसला है, जब तक आप तालीम के जेवर से लोगों को आरास्ता नहीं करेंगे, इल्म से रूशनास नहीं कराएंगे, आप इंसानी माशरे की तश्कील कर ही नहीं सकते। जानवरों की तरह जंगल में तो ज़िंदगी गुजारी जा सकती है, इंसान के ऑर्गेनाइज्ड स्ट्रक्चर के लिए आने वाले दिनों में मज़ीद, पहले भी था लेकिन आने वाले दिनों में तो ये इस बग़ैर इल्म के, बग़ैर तालीम के कोई शायद आज से 50, 100 साल, 200 साल बाद कोई इंसानी माशरा एग्जिस्ट ही ना कर सके, उसका वजूद ही नहीं होगा। तो इंसानी वजूद के लिए ये जैसे पानी हवा लाजमी है, इल्म भी जो है उसी फेज़ में जाने वाला है। तो हमें उसके लिए अभी से रियलाइजेशन भी करनी चाहिए और तैयारी भी करनी चाहिए। जी बेटा बताओ। सना दाऊद है, मैं BS इंटरनेशनल रिलेशंस की स्टूडेंट हूँ ब्यूटम्स यूनिवर्सिटी से। सर माय क्वेश्चन इज़ वेरी कॉमन, जो कि आई थिंक पूरी बलूचिस्तान के स्टूडेंट्स हैं उन सबका होगा। बेसिकली सर पहले इस तरह होता था कि वी हैव स्टडी टूअर्स इरोजन्स बट रिकॉल्ड, हम ऑल ओवर पाकिस्तान में जाते थे, डिफरेंट इंस्टीट्यूट्स को विजिट करते थे और ऑल्सो दे अलाउ टू कम अस एंड विजिटर्स। बट सर नाउ बिकॉज ऑफ लैक ऑफ गवर्नमेंट फंडिंग बाई HSC एंड बाई गवर्नमेंट ऑफ बलूचिस्तान, तो जो इंस्टीट्यूशंस हैं, यूनिवर्सिटीज़ हैं जो बलूचिस्तान की, वो जो बेसिक्स नेसेसिटीज़ हैं यूनिवर्सिटीज़ की वही फुलफिलिंग नहीं कर पा रही। तो जो स्टूडेंट्स को एक्सपोजर मिलता था विच इज़ क्वाइट इम्पॉर्टेंट इन देयर यूनिवर्सिटी एरा, तो सर उसके बारे में आपका पर्सनल क्या स्टांस है और उसके लिए गवर्नमेंट क्या प्लानिंग करी है कि वो बलूचिस्तान के जितने भी इंस्टीट्यूट्स हैं उनको उसकी फंडिंग को लेकर बलूचिस्तान की गवर्नमेंट, पाकिस्तान की गवर्नमेंट और आपका पर्सनल स्टांस इस पर क्या है? एंड आई एम रिक्वेस्टिंग यू फ्रॉम ऑल दी बलूचिस्तान स्टूडेंट्स के सर आप इस और HSC के साथ है बड़े संजीदा मसाइल हैं फंडिंग के हवाले से। ज़ाहिर है आपको पता है कि हम एक फाइनेंशियल क्रंच से गुजर रहे हैं। ऑलरेडी हमने उनको बुलाया है, आपके वाइस चांसलर जो मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज़ के थे उनके साथ भी हमने यहाँ इंटरेक्ट किया था, और मज़ीद प्रॉबली बाय फर्स्ट वीक ऑफ जनवरी हम शायद उन्हें कहीं बुलाएं और इसको कोई जहाँ जहाँ जो भी प्रैक्टिकल सॉल्यूशंस इसमें हो सकेंगे इंशाल्लाह हम वो करेंगे। ठीक है, थैंक यू जी। सर अस्सलाम वालेकुम, माय नेम इज़ शमल खान बाजी, आई एम स्टूडेंट ऑफ BS मास कम्युनिकेशन, 7th semester स्टूडेंट ब्यूटम्स यूनिवर्सिटी क्वेटा। सर मेरे दो क्वेश्चन हैं, एक अ बिट पोलिटिकल एंड एक एज ए स्टूडेंट। सर माय फर्स्ट क्वेश्चन इज़ कि एक इमर्जिन हमने देखी थी सिविल राइट मूवमेंट की, जो कि तुर्बत से स्टार्ट हुई थी इफ़ आई एम नॉट रॉन्ग। तो सर वो मूवमेंट बलूचिस्तान यहाँ पे क्वेटा आई थी, फिर उसके बाद अब सुनने को मिल रहा है कि वो पंजाब की तरफ उन्होंने मूव किया हुआ है। सर उनको एक तो मीडिया कवरेज नहीं दी जा रही, और इस तरह सिविल राइट्स मूवमेंट्स उठते क्यों है सर, ये मसले पहले क्यों हल नहीं होते? माई फर्स्ट क्वेश्चन इज़ दिस सर। एंड माई सेकेंड क्वेश्चन इज़ दिस सर कि एज ए स्टूडेंट मैं सर आपको बताता चलूँ, आई एम एन ब्रांड एक्स ब्रांड एम्बेसडर ऑफ ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी समर प्रोग्राम्स फ्रॉम द बलूचिस्तान रीजन, जो कि अभी तक इट्स अ प्रिविलेज मेरे लिए, कोई और नहीं बना। बट सर जब मैं वहाँ पे गया था सर, तो काफ़ी ममालिक से लोग गवर्नमेंट फंडेड पे, अपनी गवर्नमेंट के फंड्स पे वहाँ पे कल्चरल एक्सचेंज प्रोग्राम्स पे आए थे। तो सर इस तरह के कल्चरल प्रोग्राम्स हमारे सूबे के लिए या हमारे मुल्क के लिए क्यों नहीं है सर? थैंक यू सो मच। सिविल मूवमेंट, सिविल एक्टिविटी, पॉलिटिकल एक्टिविटी, आर्म्ड एक्टिविटी, अनआर्म्ड एक्टिविटी, इन तमाम के शेड्स हैं, इन तमाम के शेड्स हैं। और मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान के अंदर, बलूचिस्तान के अंदर जहाँ जहाँ पर आप, मैं
एक कॉन्स्टिट्यूशन के तहत और सर्टन रेगुलेशंस, रूल्स, लॉज के तहत जो पॉलिटिकल रिलेशनशिप है वो हमारा डिफाइंड है। पाकिस्तान के आईन में आप बहैसियत फ़र्द या ग्रोह कोई मलेशिया नहीं जनरेट कर सकते। माशरे के ऐसे ग्रोह जो मज़हब के नाम पे, नस्ल की बुनियाद पे, ज़बान की बुनियाद पे, तशद्दुद पे उधर आते हैं, उनके पास जवाज बाज़ औक़ात ठीक होगा, बाज़ औक़ात ठीक नहीं होगा, लेकिन मसला तशद्दुद का है, जवाज का नहीं है। क्योंकि जवाज को एड्रेस करने के लिए आईन ने आपको पॉलिटिकल प्रोसेस की इजाज़त दी हुई है, इलेक्शन लड़ने की इजाज़त दी हुई है, सूबाई असम्बली में आने की इजाज़त दी है, सेनेट में आने की इजाज़त दी है, कौमी असम्बली में आने, किसी पे पाबंदी तो नहीं है ना। ये जितने लोग जो इस प्लेटफॉर्म पे हैं ये खड़े हो सकते हैं, ये पेपर फाइल कर सकते हैं। अभी 8 फरवरी को इलेक्शन हो रहे हैं, फिर एक फोरम आएगा आपका जिसको असम्बली कहते हैं, वहाँ पे ये तमाम अपने जो भी मसाइल हैं उनको उस पे उजागर कर सकते हैं। उस पे कोई पाबंदी नहीं है, किसी शहरी पे कोई पाबंदी नहीं है। लेकिन इन जवाज़ को बुनियाद बनाकर जब लोग तशद्दुद पे उतर आते हैं तो उस तशद्दुद को एक्सेप्टेबिलिटी देनी है या नहीं देनी है उन जवाज़ की बुनियाद पे, ये ज़्यादा अहम सवाल है। हमारे यहाँ बदकस्मती से क्या होता है कि उन खूबसूरत रैशनलाइजेशन को एक तरफ हम आउटसोर्स कर देते हैं सिविल सोसाइटी के प्लेटफॉर्म पे, और दूसरी तरफ जो है ना उनके जो एक्चुअल वायलेंस के परपेट्रेटर होते हैं वो वायलेंस के एक्टर्स के तौर पे सामने आ रहे थे। मिसाल के तौर पे मज़हबी जमातें थी और दूसरी तरफ TTP का वायलेंस था। वो आके आपको कहते थे कि आप अमेरिका के ग़ुलाम हैं और आपको क्या ज़रूरत है अमेरिका की ग़ुलामी करने की, तो ये बेचारे भी तो इसी तरह करेंगे, फिर बेरोज़गारी भी है, लंबा चौड़ा एक जो है ना रीजंस आपको पकड़ा देते थे। वो उस तरफ आके ख़ुद को शमले भी करते थे, लोगों को असैसिनेट भी करते थे, रैंसम भी लेते थे। किसी में माशरे में इसी सिविल राइट्स मूवमेंट में ये न स्ट्रेंथ थी, न कैपेबिलिटी थी, न विल थी कि इस चीज़ की नुक्तचीनी कर सके। लेकिन चूंकि ये बड़ा पॉपुलर है सिविल राइट्स और सिविल एग्जिस्टेंस, तो वो उसको मैस्केरेड करके, उसको बुनियाद बनाकर इस की रैशनलाइजेशन शुरू कर देते। दूसरी तरफ BLA, BLF है, वो भी इसी तरह करते। अभी एक साहब मेरे ख्याल में वहाँ पर उन हलाक हुए हैं, मुझे नहीं पता कि वो कैसे हलाक हुए हैं, उसमें इन्वेस्टिगेट हो जाएगा, उसी के लिए शायद ये लोग चल पड़े हैं। इससे चंद दिन पहले 15 लोग जल गए थे कोस्टल हाईवे पे। कोस्टल हाईवे पता है किधर है? सारों को पता है या नहीं पता है? ये भी पता है कि 15 लोग जले थे? नहीं पता है? देखा था, पता ही नहीं है। ट्विटर पे, क्योंकि कोई सिविल राइट मूवमेंट नहीं है। उस थाने में रखा गया कि यार कोई इनको नुकसान ना पहुंचे, तो वो उन्होंने आके थाने के अंदर पुलिस वालों को भी कत्ल किया, उनको भी शहीद किया, फिर भी कोई सिविल राइट मूवमेंट ने बात नहीं की। इंटरेस्ट नहीं होगा, या हो सकता है वो सब ह्यूमन लेवल पर हो, क्योंकि सिविल राइट्स मूवमेंट और उसका इजहार करने के लिए कोई मखसूस लोग अगर फौत हों तो शायद फिर मसला है, अगर उस तरह के मखसूस लोग ना हों तो फिर मसला नहीं है। मेरे भाई, गवर्नमेंट्स जो होती है ना उसके पास बड़ी विजिबिलिटी होती है, गवर्नमेंट्स जो है ना उसके पास बहुत सारी इंफॉर्मेशन आ रही होती है और उसका जो कैनवस होता है वो बड़ा ब्रॉड हो जाता है। फिर उसके तहत कानून ने उसको ये इख्तियार दिया हुआ है कि मीडिया में इसको इजहार की इजाज़त दी जाए या ना दी जाए, ये इनहेरेंट राइट नहीं है। मीडिया को इजहार राय भी चंद कवानीन के तहत है। मुझे उसामा बिन लादन और अहमद बिन जवारी को कभी ऑक्सफोर्ड वालों ने बुलाया लेक्चर के लिए? क्यों नहीं बुलाया? बुलाना चाहिए था, हार्वर्ड में बुलाना चाहिए था, ऐसे गुफ्तगू करते, गपशप लगाते,
समझते कि ये रेडिकल क्यों हो गए इतने ज़्यादा, नहीं किया। हर चीज़ के कयूद होते हैं, तरीक़ेकार होता है, रूल्स होते हैं, उन रूल्स के तहत चला जाता है। ये कवानीन बनाए गए हैं हमारे, उन कवानीन के तहत हम किसी पे पाबंदी भी लगा सकते हैं, पाबंदी उठा भी सकते हैं जब भी वो उसकी वायलेशन हुकूमत ये समझती है, और उनके इन राइट्स को इंश्योर करने के लिए कोर्ट का निज़ाम मौजूद है। तो हम सब एक निज़ाम के तहत चल रहे हैं, ऐसा नहीं कि हम बिल्कुल विलन हैं और ये सिविल राइट्स वाले सारे हीरो हैं। प्रॉब्लम ये है कि प्रोजेक्शन ऐसे ही की जाती है, बहुत सारी जगहों पर ये मैस्करेड करते हैं। हम इनकी एग्जिस्टेंस को तो रिकग्नाइज करते हैं, लेकिन इनकी तमाम के तमाम बयानियों के सामने सरेंडर तो नहीं किया जा सकता। जी, इस तरफ से आए। सर, मैंने रिसेंटली चेक किया था कि PID के मुताबिक पाकिस्तान में 23 बच्चे जो है दे आर डिप्राइव्ड फॉर द एजुकेशन पाकिस्तान में। सर, अगर आप देखेंगे इसमें मेजोरिटी आपको बलूचिस्तान में नज़र आएगा, और वो भी स्पेसिफिकली जो कि साइड इलाके है। सर, मैं खुद बेसिकली खानोजी से बिलोंग करती हूँ, उसके जो एजुकेशन रेशियो है देर हाईएस्ट कम्पेयर टू द बाकी इलाके। सर, इस जो एजुकेशन बच्चे नहीं लेते, इसको नॉर्मलाइज किया जाता है, उसको दूसरे सोर्सेज, अनदर थिंग की पॉजिटिव रिसोर्सेज टुवर्ड्स एजुकेशन। पेरेंट्स देखते ही नहीं कि इसका माइंडसेट है नहीं वेदर एजुकेशन इज इम्पॉर्टेंट और नॉट। सर, आपको क्या लगता है कि एक मुल्क की तरक्की के लिए या एक स्टेबल पाकिस्तान को स्टेबल होने के लिए इस पर आप क्या सोचेंगे कि किस तरह इसको स्टेबल होना है, अगर इसकी जो नेक्स्ट जनरेशन है, जो जीन्स अल्फा है, जो कि हमारे आगे जाके पाकिस्तान पर यूथ है, दे आर डिप्राइव फॉर एजुकेशन। सर, आप इस बारे में क्या कहेंगे? आप खानोजी से हैं? जी सर। खानोजी का फीमेल लिटरेसी रेट क्या है? सर, वहाँ पे तो 98% जो है हाईएस्ट है खानोजी में। बट सर, मुझे अच्छा नहीं लगा कि बाकी जो बहुत सारी एरियाज है वहाँ पे इस चीज़ को वो देखते ही नहीं कि एजुकेशन इज इम्पॉर्टेंट और नॉट। अगर सर मैं खानोजी में यहाँ तक आई हूँ, मेरे लिए बहुत बड़ी बात है, क्योंकि वहाँ पे लड़कियों को मतलब वहाँ पे FSC तक ही छोड़ देते हैं। मैं भी खानोजी की बरकत से यहाँ बैठा हूँ। सर, आई एम फीमेल सिग्निफिकेंट ऑफ यू। अच्छा, आप लोग शायद समझे कि मैं मजाक करूँ, मैं मजाक नहीं कर रहा। मेरे दादा डॉक्टर नूरुल हक जो थे, वो अब्दुल अली अखुजादा के पास फिका पढ़ते थे। तो 1920-25 की बात है, उन्होंने कहा बेटा तुम्हारा जहन थोड़ा बहुत काम करता है, छोड़ो ये मौलवी बनना और फिका विका छोड़ो, जाओ जदीद उलूम हासिल करो। एंड ही रोट अ लेटर ऑफ रिकमेंडेशन टू हिम टू देन खान ऑफ कलात, और वो फिर FC कॉलेज लाहौर और फिर अलीगढ़ गए और फिर वापस आए। तो अगर ये खानोजी की बरकत नहीं होती, मैं अभी किदरी कान में तर्जी में बकरियाँ चरा रहा होता। इस वजह से मैं कह रहा हूँ कि मैं खानोजी और खान कलात उस ज़माने में स्कॉलरशिप अवार्ड करते थे उन लोगों को कि वो आएंगे और वापस रियासत कलात को सर्व करेंगे। अब्दुल अली अखुंजादा उनके एजुकेशन मिनिस्टर थे। मैं तुम्हारी सारी बातों से एग्री हूँ। आई विश के खानोजी का वैसे 100% फीमेल लिटरेसी रेट है, एंड इट इज़ बीन रिपोर्टेड बाई BBC एंड everyone। और ये स्टोरी बलूचिस्तान की कोई नहीं बता रहा खानोजी की, ये प्रोजेक्शन कोई नहीं दे रहा कि वी हैव डन दिस मैनी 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 ईयर्स अगो। और ये वो रोल मॉडल है जिसको अवारान में भी लोगों को अपनाना है, जिसको मशके में भी लोगों को अपनाना है, जिसमें खुजदार में भी लोगों को अपनाना है, जो चमन में भी लोगों को अपनाना है, अक्रॉस है। मेरा अपना यकीन और ईमान इस हद तक है कि अभी जब इस जनरेशन के लोगों के साथ मैं इंटरेक्ट करता हूँ ना, जो सोशल और पॉलिटिकल बुत हैं ना, ये टूटने वाले हैं। ये बहुत बड़ी ट्रांसफॉर्मेशन जो है ना बलूचिस्तान में एक लोअर मिडिल क्लास के यंगस्टर्स की आ रही है, और वो पर्टिकुलरली सोशल मीडिया टूल के साथ। कुछ लोग खौफजदा होंगे, इनिशियल फेज़ में रिएक्शनरी भी होते हैं, आपको गालियाँ देते हैं, बुरा भला कहते हैं, लेकिन इवेंचुअली इन्होंने सेटल होना है और ये एम्पावर्ड यूथ होगी, और ये ही लोग होंगे जो अपनी अपनी सोसाइटी में, अपने अपने सर्कल्स में लीड करेंगे एज अ रोल मॉडल। तो मेरी गुजारिश फिर यही है कि लेट्स टेक इट एज अ मिशन। ये सिर्फ हुकूमतों का काम नहीं है, इसको हमें ओन करना पड़ेगा, मुझे, आपको, हम सबको। जब ओनरशिप हमारी आएगी ना, फिर हम इस वज़ीर आला का भी गला
पकड़ेंगे अकाउंटेबिलिटी के लिए, मेरा गला भी पकड़ेंगे, ब्यूरोक्रेट को भी पकड़ेंगे कि क्या परफॉर्म हम कर रहे हैं। जब ओनरशिप नहीं होगी तो हम बड़े कैलस हो जाते हैं अपने अपने एटीट्यूड में, तो ओनरशिप लाने की ज़रूरत है। जी आई एम राहत फ्रॉम एस बी के वामेंस यूनिवर्सिटी, और मेरा क्वेश्चन ये है कि सर अगर हम देखें तो सारे स्टूडेंट्स जो है वो फॉरेन या अब्रॉड जाने के लिए वो जो है वो स्कॉलरशिप्स ढूंढ रहे या रास्ते ढूंढ रहे कि हम वहाँ पर जाए किसी तरीके से भी। इसका मेन रीज़न ये है कि यहाँ पर जो है वो डिग्री की वर्थ नहीं है। अगर हम कंपेयर करें, हमारी डिग्री जो है वो सिंध बलूचिस्तान की, मैं बात कर रही हूँ, हमारी बलूचिस्तान की सूबे की जो डिग्री की वर्थ है वो जो है वो फुल लो है सिंध की डिग्री से। सर मेरा कहने का मतलब ये कि हम जो है वो किन जो है वो एक्टिविटीज़ को मद्देनज़र रखना चाहिए कि हमारा जो है वो एजुकेशन का जो डिग्री का वर्थ है वो जो है वो थोड़ा सा हाई हो जाए। जी थैंक यू। बिल्कुल ठीक है। आई एम सेइंग दिस विद पेन, मुझे तकलीफ़ हो रही है, मैं मुझे खुशी नहीं हो रही इस चीज़ की। मैं सेंट फ्रांसिस ग्रामर स्कूल क्वेटा में 75-76 में शायद मेरा एडमिशन हुआ था। ये सेंट फ्रांसिस ग्रामर स्कूल क्वेटा यहाँ से 1 मील के फासले पे होगा मैक्सिमम। वहाँ पे एक छोटा बोर्डिंग स्कूल था और उस बोर्डिंग स्कूल में सिंध की जो इलीट थी ना, चाहे वो महरस थे या और उनके कबायल के लोग थे, वो यहाँ आते थे हुसूल तालीम के लिए, यहाँ पढ़ने के लिए। कि एक तो वेदर क्वेटा का बड़ा अच्छा था और यहाँ का जो मिशनरी स्कूल की जो एजुकेशन थी दैट वाज वन ऑफ द बेस्ट। एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस बनते हैं अपने असातज़ा से, वो मॉर्टर और ब्रिक्स से नहीं बनते। उनके अंदर जो खून पसीना होता है, उनकी जो रूहें होती है, उनका जो कल्ब होता है, उनका दरून जो होता है, वो असातज़ा होता है। आपको जो डिग्री अवार्ड होती है प्राइमरीली उस चीज़ की होती है कि आपको डिज़ाइन कैसे किया गया, इस कागज़ के ज़रिए नहीं, इस एजुकेशन को जो इम्पार्ट किया गया है वर्बली। दुनिया में तालीम या इल्म जो आया है उसमें जो सबसे पहला उसका इम्पॉर्टेंट टूल था कम्युनिकेशन का, वो वर्बल था। बाद में इंसान ने लफ्ज़ को डॉक्यूमेंट किया, जो डॉक्यूमेंटेड है वो सेकेंडरी क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में है, प्राइमरी नहीं है, प्राइमरी वर्बल है। इसीलिए वही वर्बल अंदाज में आई, उसको प्रिजर्व किया गया फ्रॉम वन जनरेशन टू अनदर जनरेशन। कुरान को लिख के तो नहीं लाया था जिब्रील अमीन के पास, कोई पेन नहीं था। वो जो स्पिरिचुअल एक्सपीरियंस था, उस एक्सपीरियंस को विटनेस करके उसकी वर्बल एक्सप्रेशन कर दी गई। तो जो वर्बल पार्ट ऑफ द ट्रेनिंग है वो असातज़ा के ज़रिए होता है, और जो वर्बल कम्युनिकेशन होती है ना वो डायरेक्टली इम्प्लाई करता है आपके एक्शंस पे कि किस किस्म का आपका डेमोंस्ट्रेशन है, किस किस्म का आपका अमाल है। उसी से इंस्पिरेशंस पैदा होती हैं, उसी से लोग पैदा होते हैं, उसी से इंसान पैदा होते हैं, उसी से इदारे पैदा होते हैं। ऑक्सफोर्ड वैसे नहीं बन गया है ऑक्सफोर्ड, उसको अगर 800-900 साल लगे हैं ना, उन 800-900 सालों में इस तरह के लोगों की जर्नी है जिन्होंने इल्म को महराज के तौर पे ले लिया था। आप अपने आसपास नजरें दौड़ाएं, अगर हमारे ऐसे लोग हैं जो इंसान डिजाइन करें, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बहुत बहुत बड़ी अचीवमेंट है ह्यूमन टेक्नोलॉजी में, बहुत बड़ा संग मील है, लेकिन इंसान जो इंसान को डिज़ाइन करता है ना, वो उसकी इंटरनल कॉग्निटिव एक्टिविटी को शेप अप करता है, उसके ख्यालात किस डायरेक्शन में जाते हैं, उसकी इंस्पिरेशंस कैसे आती हैं। ये सबसे बड़ी टेक्निक है, ये वो टेक्नोलॉजी है जो आधे घंटे एक घंटे के अंदर अंदर लोगों की ज़िंदगी में इनकलाब ले आती है। आप देखें ना, सामाजिक इनकलाब कैसे आते हैं, सियासी इनकलाब कैसे आते हैं, मजहबी इनकलाब कैसे आते हैं।
गुफ्तार से। आप सूरह रहमान में अल्लाह पाक सबसे पहले कहते हैं कि अर्रहमान अल्लमल कुरान खलकल इंसान अल्लमहुल बयान, यानी ये नहीं कहा मैंने इसको खाना पीना सिखाया, मैंने इसको देखना सिखाया, मैंने इसको सुनना सिखाया, क्या कहा? मैंने इसको बोलना सिखाया। जो जो बोलने की सिफत है, हैवान नातिक है ये, तो ये तमाम चीज़ें उस वक्त बनती हैं जब उन इदारों में उनको लीड करने वाले जो लोग होते हैं, जो उनके असातज़े कराम होते हैं, वो उसकी पहचान होते हैं, वो ही उसकी डिग्रीज को इम्पार्ट करते हैं। उस कागज़ की वैल्यू और अहमियत उसी वक्त बनती है जब आपके पास ऐसे कमिटेड लोग मौजूद हों। हमने बाय द वे, मैंने नाखलफ औलाद देखी है या सुनी है जिसने अपने बाप पे वार किया हो। ये दुनिया का वाहिद खिता है जिसने असातज़ा को मारा है। हमें शर्म आनी चाहिए इस पर। और इसी तरह के सिविल सोसाइटी और हुकूक के नाम पे। तो जहाँ टैलेंट के लिए, असातज़ा के लिए, फजल बारी साहब को जानते हैं आप लोग? नहीं जानते होंगे, पुराने लोग जानते होंगे। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।